कर्कट राशि कर्कट राशि संपर्क में आज कथबार्ता आलोचना करवा। कर्कट राशि स्वभाव किपरि होता है। कर्कट राशि को कंकड़ार रूप दि जाइए। कर्कट राशि जुआड़े जाती घर को सांगरे नहीं जाती, जमती कंकड़ा निज घर को सांगरे नहीं जाए से भली तांकर माहौल सी निजे बनई था, निज गृहर माहौल जो भली रखी था, जुआड़े जाती से भली माहौल सी बनई था। कर्कट राशि व्यक्तिंकर स्वामी होता चंद्रमा। एमानंकर प्रकृति मध्य चंद्रमा को भली होता है। जमती चंद्रमा दिन को दिन बढ़ी बढ़ी जाती एवं दिन को दिन घटी घटी आसती, छोट हो आसती, 15 दिन बढ़ी जाती, 15 दिन कमी जाती, से भली स्वभाव मध्य होता है। केतेबेले चलचंचल थांती तो केतेबेले मांदा अवस्था थांती, केतेबेले सुखरे थांती तो केतेबेले दुख प्रकाश मध्य करती। एई भली प्रकृति एई भली स्वभाव आंकर होता है। एमाने चंद्र को भली चंचल, सुंदर एवं बहुत चतुर स्वभाव मध्य होता है।